अस्सलामुअलैकुम प्यारे भाई, उम्मीद करते हैं मेरे तमाम दोस्त जिधर भी होंगे अल्लाह ताला के अमान में होंगे। मेरे प्यारे भाई आज लेके आए, आज आप दोस्तों के लिए एक छोटी सी लाड़ लेके आए, मक्खी चीनी बच्चों की लाड़ माशाल्लाह से। इनकी उम्र क्या है और इनकी एज के हवाले से और इनकी जो डिटेल है इनकी अल्हम्दुलिल्लाह से वैक्सीन के हवाले से तमाम जानवर ये साथ के साथ जो आपको नज़र आ रहे मक्खी चीनी माशाल्लाह से तमाम जानवरों की वैक्सीन वगैरह हो चुकी है और आप दोस्तों को वैक्सीन वगैरह कराने की ज़रूरत नहीं है मेरे प्यारे भाई। इसके अंदर एक मेल है और 6 फीमेल हैं। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है और बच्चों की उम्र क्या है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने आपको बतानी है। 5 से 6 महीने के अल्हम्दुलिल्लाह से ये बच्चे हैं, बिल्कुल एक्टिव हेल्दी और चारा खाने वाला माशाल्लाह 6 महीने के बच्चे हैं। और आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है और इनकी जो तफसील है रेड के हवाले से वो भी मैंने आपको गाइड करनी है अल्हम्दुलिल्लाह से। मेल कौन सा और इसके अंदर फीमेल कौन सी वो भी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह से आप दोस्तों को बताना है। बकरियों की प्रिंट और क्वालिटी अल्हम्दुलिल्लाह से आप चेक करते जाएं। ओरिजिनल जो चीज़ है ना फार्मिंग के लिए मैं आप दोस्तों के लिए लेके आए हुए बच्चे। आप मुदरसा मंडी का रेट चेक करें, लुडन का चेक करें, पूरे पाकिस्तान को आपको चैलेंज है इस तरह की चीज़ और इस तरह की क्वालिटी अगर कोई देगा ना मैं आपको तमाम जानवर फ्री में दूंगा। ये वाला माशाल्लाह से मेल है और बाकी ये 6 फीमेल हैं। माशाल्लाह से आप मेल की क्वालिटी और प्रिंट वगैरह चेक करते जाएं और ये वाली माशाल्लाह से 6 फीमेल कुल टोटल है 7 बच्चों की लाट है माशाल्लाह से। अगर ये पूरे पाकिस्तान में अगर आप कार्गो करवाना चाहते हैं कार्गो भी आपको पूरे पाकिस्तान में मिल जाएगी। अगर कोई भाई मेरा फार्म का विजिट करना चाहते हैं अपनी लोकेशन डेरा गाजी खान है। इसके अलावा और भी जानवर चाहिए आपको मिल जाएंगे, 24 घंटे जानवर अवेलेबल होते हैं। एक आज आप दोस्तों एक सैंपल ही दिखा रहा हूँ सिर्फ 7 जानवरों का माशाल्लाह से 6 महीने के बच्चे। आज प्राइस जो होगी ना होने की अल्हम्दुलिल्लाह से बराबर होगी, प्राइस ना होने के बराबर होगी इंशाल्लाह। आज आप का दिल भी खुश हो जाएगा कि आदिल भाई ने आज हमें ऑफर बना के दिए मेरे प्यारे भाई। ये वाली 6 फीमेल है माशाल्लाह से, ये चेक कर लें और ये वाला मेल है। मेल की क्वालिटी खट्टे कलर के अंदर है तमाम बकरियां और अल्हम्दुलिल्लाह जितने जानवर आपको नजर आ रहे तमाम जानवरों की वैक्सीन वगैरह हो चुकी है और आप दोस्तों को वैक्सीन वगैरह मेरे प्यारे भाई कराने की जरूरत नहीं है। बाकी चीज और क्वालिटी माशाल्लाह से आपके सामने बच्चों की। अगर ये जिस भाई को चाहिए फाइनल डिमांड है इनकी 25,000 के हिसाब से। पूरे पाकिस्तान के अंदर कार्गो भी सर्विस अवेलेबल है। फार्म पे आना चाहते हैं फार्म पे भी अल्हम्दुलिल्लाह से आ सकते हैं। हाँ, ये मुदरसा मंडी में आप इस तरह के बच्चों का रेट सुनते होगे 40,000, 45,000, 50। मेरे प्यारे भाई हमारा वो काम नहीं है। आज जो आपने आपको प्राइस दिए ना, एक मेल की कीमत दी है माशाल्लाह से। लाड़ की जो प्राइस है 25,000 के हिसाब से, इसमें 2 लेंगे 3 लेंगे ना 5 लेंगे उसकी डिमांड फिर अलग होगी मेरे भाई। 1,75,000 रुपए की पूरी लाड़ है इंशाल्लाह। 1 साल के अंदर यही बकरा आपका 2 से 3 लाख रुपए का आराम से सेल होना है। और बाकी बकरियां की क्वालिटी 1-2 महीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह से ये जो बकरियां ना क्रॉस होना शुरू हो जाएंगी। पूरे पाकिस्तान के अंदर चैलेंज है इस तरह की चीज इस तरह की क्वालिटी आपको जो भी दिखाएगा ना ये आपको फ्री में दूंगा। बाकी आप अल्हम्दुलिल्लाह से इनके हुस्न और क्वालिटी आप चेक करते जाएं। 1,75,000 लगाएं, 1 साल के अंदर अच्छी खासी इनकम अल्हम्दुलिल्लाह से आप घर बैठे कमा सकते हैं। 10 से 12 लाख रुपए अल्हम्दुलिल्लाह से 1 साल के अंदर आप इन 7 जानवरों में से कमा सकते हैं माशाल्लाह से। और बाकी इनकी क्वालिटी और आप चेक कर लें इंशाल्लाह। जो भाई जल्दी रब्ता करेंगे इंशाल्लाह डील उन्हीं के साथ होगी। बाकी ये पूरी लाड़ देंगे, 1-2 इसके अंदर नहीं देंगे, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। बाकी आप इनके हुस्न वगैरह क्वालिटी चेक करते जाएं मेरे भाई। ये होती है ओरिजिनल चीज। अगर ये लुडन में होती, हासिलपुर मंडी में होती ना, मुदरसा मंडी के अंदर इस तरह की चीज का मांगते 45,000 मांगते मेरे भाई। वो हमारा काम नहीं है। जो रेट होगा फाइनल और फिक्स प्राइस वाला होगा माशाल्लाह से। आज ऑफर ही बना के दिए मैंने अपने दोस्तों के लिए। मैंने कहा गरीब भाई भी अपना फार्मिंग करे, अपना शौक पूरा करे माशाल्लाह से। बाकी आज की वीडियो हमारी अच्छी लगे लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें अपने दोस्तों के साथ। अभी ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज। बाकी ये चेक कर लें माशाल्लाह से हुस्न वगैरह आप चेक कर लें बकरियों का, ये देख लें। कमेंट्स में आपने लाजमी लिखना है माशाल्लाह। आज हमारा राइड आप दोस्तों को कैसा लगा ये भी आपने बताना है और वीडियो हमारी कौन से शहर से देख रहे हैं माशाल्लाह से ये भी आपने कमेंट्स में बताना है। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज।